एसटीएफ लखनऊ ने समाजवादी पार्टी के नेता अमित यादव को वाराणसी से गिरफ्तार किया है। उस पर कोडीन युक्त कॉफ सिरप के अवैध भंडारण और तस्करी के आरोप हैं। कोडीन युक्त कफ सिरप के अवैध भंडारण और तस्करी के मामले में एसटीएफ की लखनऊ टीम ने वाराणसी के मैदागिन निवासी अमित यादव को हरुहा रिंग रोड काशीधाम के पास से गिरफ्तार कर लिया है, जो कफ सिरप कांड में बड़ी कामयाबी मानी जा रही है। यूपी एसटीएफ का दावा है कि अमित समाजवादी पार्टी की युवजन सभा का प्रदेश सचिव और हरिश्चंद्र डिग्री कॉलेज का छात्र संघ अध्यक्ष रह चुका है। इस दावे को सदन में सीएम योगी ने भी पुख्ता किया था। अमित यादव से व्यापारिक साझेदार है, यानी जो ये इसका जो यूपी का जो सबसे बड़ा स्टॉकिस्ट है वह शुभम जायसवाल है और वह व्यापारिक साझेदार है अमित यादव का, जो वाराणसी से समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी रहा है। अमित यादव क्या आपका प्रत्याशी नहीं था कैंट वाराणसी से? था, याद कर लीजिए। अरे हाँ, इस समय चुनाव थोड़े हो रहे हैं, मैं बता रहा हूं भाई। अमित यादव की फर्म का नाम इसमें, अभी बात सुनो, चलिए, प्रत्याशी नहीं है, मैं कह रहा हूं प्रत्याशी नहीं है, लेकिन ये अमित यादव की फोटो अखिलेश यादव के साथ तो है ना, ये तो है ना, ये तो है ना। दरअसल कप सिरप तस्करी केस में लखनऊ के सुशांत गोल्फ सिटी थाने में दर्ज केस में एसटीएफ को अमित यादव की तलाश थी। अमित यादव बंगाल और बांग्लादेश भेजी जा रही कप सिरप की तस्करी का सूत्रधार था। लखनऊ में मामला दर्ज होने के बाद उसकी सपा के बड़े नेताओं के साथ तस्वीरें इंटरनेट मीडिया पर खूब प्रसारित हुई थी। पूछताछ में अमित ने बताया कि शुभम के साथ उसकी पहचान हरिश्चंद्र कॉलेज में पढ़ाई के दौरान हुई थी। शुभम के पिता भोला प्रसाद की रांची स्थित फर्म शैली ट्रेडर्स हिमाचल प्रदेश की एबार्ड कंपनी की फैंसा डील कप सिरप की तस्करी करती थी। अमित ने वाराणसी के सप्त सागर दवा मंडी स्थित अपनी फर्म जीएल सर्जिकल के माध्यम से कप सिरप की 1 लाख से अधिक शीशियां खरीदी थीं और इन्हें अन्य फर्मों के नाम पर फर्जी बिक्री दिखाकर ऊंचे दामों पर बेच दिया गया। अमित के खिलाफ पहले से दंगा, जानलेवा हमला और धोखाधड़ी जैसे गंभीर आरोपों में केस दर्ज हैं। इसी कड़ी में कमिश्नरेट कानपुर नगर की थाना रायपुरवा और अपराध शाखा साइबर टीम की संयुक्त कार्रवाई में 25,000 का इनामी सुमित केसरवानी को गिरफ्तार किया गया है। देखिए 25,000 का रिवार्डी है सुमित केसरवानी, जिसका बालाजी मेडिकल स्टोर है और जिसका रायपुरवा में मुकदमा लिखा गया था। प्रारंभिक विवेचना इसकी अनुराग मिश्रा ने की थी, फिर वरिष्ठ अधिकारीगणों के आदेश से ये क्राइम ब्रांच में ट्रांसफ़र हुआ था और इंस्पेक्टर हमारे सूर्यबली इसकी विवेचना कर रहे हैं और ये एक्यूज अरेस्ट हुआ है और इससे जो है जो ईदका कंपनी है लखनऊ की, उससे इनके यहाँ से सिरप बरामद हुआ है। वो सिरप की डिटेल पुलिस नोट में है और हमारी टीम इस पर लगी हुई है। जहाँ से इन्होंने सिरप को मंगाया है, प्राजोल एक टेबलेट है वो भी इन्होंने लिया है, वो भी एक तरीके से मॉर्फिन का ही उसमें इंग्रेडिएंट्स होता है। ये पूरी टीम इस पर काम कर रही है। इनका जो सेल आउट है, जहाँ पे इन्होंने बेचा है, उसको हम वेरीफाई कर रहे हैं। बहुत जगह के वेरिफिकेशन में ये बात पता चली है कि जिन्होंने अपने जीएसटी में या अपने जो इनवाइस में जिनको दिखाया है उन्होंने डिनाई किया है और इन्होंने जो पेपर उसमें दिए हैं वो उसमें कहीं न कहीं वो फोर्ज हैं, क्रिएटेड किए गए हैं, जिसके आधार पे इन पे जो है 420 67 का मुकदमा लिखा गया है, उसमें रिमांड लिया जा रहा है। बाकी हमारी अग्रेतर कार्रवाई इनकी मोस्टली अभी तक पता चला है वो कानपुर में ही है और कानपुर में ये जिनको दिए हैं उसके अलावा ये भी हम लोगों को इनपुट मिला है कि ये लोकली सप्लाई करते थे, विशेष करके जहाँ पे इसके खपत करने वाले जो लोग इसके यूजर हैं और थोक में भी दे देते थे। आपको बता दें कि यूपी पुलिस राज्य भर में कोडीन युक्त कफ सिरप के भंडारण और वितरण से जुड़े कथित अवैध नेटवर्क की जांच कर रही है। स्पेशल रिपोर्ट, हिंदी खबर।